ये अपना कैमरा है MX एमुलेट टेक्नोलॉजी का। इसका कोड है ULDIS950B। ये देखिए, आप देख सकते हैं क्लियर से, ये देखिए। अच्छा ठीक है, अब हम इसको खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, चल नहीं रहा है। तो हम इसको खोलते हैं। ये देखिए, ये खुल चुका है। इसके अंदर ऊपर से ये देखिए निकल चुका है इसका ये कैमरा। अब इसका ये जो है ये सिलिका जेल है और इसके सारे पीस निकल चुके हैं। ये LED हैं, इसमें 12 LED है। ये सेंसर है, नाइट विजन सेंसर। तो हम इसको खोल लेंगे। इसमें क्या है, इसकी सप्लाई आ रही है नहीं आ रही है, इनको चेक करेंगे मल्टीमीटर से। आवाज़ आ रही है, तो हम पहले पावर सप्लाई चेक करेंगे इसका। ये येलो वाली पे लगेगी, यहाँ पर हम चेक करेंगे। ये देखिए बीप आ रही है, येलो वाले पे लगाने पे बीप आ रही है बीच में। और अब इसको हम इसका ग्राउंड चेक करेंगे। इसका ग्राउंड हमें ब्लैक वाले पाना चाहिए। ये देखिए ब्लैक पे आ रहा है इसका बेस। तो हम एक पोर्ट लगाएंगे इसमें अंदर। ब्लैक वाले में बीप आ रही है। अब इसके बाद हम इसके साइड में चेक करेंगे ग्राउंड वाली इसकी। इसमें भी बीप आ रही है, इसका मतलब हमारी पावर सप्लाई ओके, लाइन ओके। मॉड्यूल को चेक करेंगे, मॉड्यूल में क्या दिक्कत है। हम लाइट लगा के चेक करेंगे कि इसमें लाइट LED में लाइट आ रही है नहीं आ रही है। हम इसको इस तरीके से चेक कर सकते हैं। इसके लिए हमें पावर सप्लाई लेनी पड़ेगी। ये देखिए, हम इसके 12 वोल्ट की पावर सप्लाई वो इसमें लगाएंगे, चेक करेंगे लाइट आ रही नहीं आ रही है। देखिए, ये देखिए, ये सेंसर है नाइट विजन कैमरा। इसका मतलब हमारी LED सही है। इसमें हमें हमारा जो ये मॉड्यूल है इसमें कोई फॉल्ट होगा, या इसका कैपेसिटर पे रेजिस्टेंस कुछ प्रॉब्लम कर सकते हैं। कंटिन्यूटी मोड पे लाएंगे, इसकी बीप चेक करेंगे। ठीक, अब इसका हम ग्राउंड ढूंढेंगे। ग्राउंड यहाँ पर है इसका,
एक एक करके हम सारे कैपेसिटर चेक करेंगे। एक तरफ बीप आनी चाहिए, एक तरफ वैल्यू आनी चाहिए। एक तरफ बीप, एक तरफ वैल्यू। देखिए बीप आ रही है, इधर वैल्यू आ रही है, इधर बीप, इधर देखिए यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा, यहाँ पर सिर्फ वैल्यू आ रही है। हमें एक साइड वैल्यू आनी चाहिए, एक तरफ बीप आनी चाहिए। इसका मतलब कैपेसिटर में प्रॉब्लम है, या फिर इसकी जो आईसी इसमें प्रॉब्लम है। इसकी आईसी को निकाल के एक बार चेक कर लेंगे, बाकी कैपेसिटर चेक कर लेते हैं। तो सारे कैपेसिटर लगभग सही हैं, इसमें प्रॉब्लम लग रही है। या तो इसकी कैपेसिटर में प्रॉब्लम है, या फिर इसकी ये वाली आईसी में प्रॉब्लम है। जूम कर मैं फोटो बना देता कोई। देखिए हमारा कैमरा चालू, ये देखिए हमने कनेक्शन कर दिया और हमारे ये चालू है। और हम यहाँ पर घुमाएंगे इसको भी थोड़ी देर में। ये देखिए, ये देखिए दिखा रहा है ऊपर हम वैसे ऐसे। देखिए हमने ये हमारी सारी चीज़। अब हम इसको वापस लाए हैं पैक करने के लिए। हम इसको इस तरीके से पैक कर लेंगे, लेकिन हम पहले साइड देखेंगे कि किस साइड से साइड बैठेगी इसकी सेटिंग। तो हम इसको ऐसे लगाएंगे, जैसे भी लगाएंगे हम उसको हमें रखना इस तरीके से कि कैमरा सीधा रहे। ये सेंसर इसके ऐसे सीधा होना चाहिए इस तरीके से, और हमारे जो पेच हैं वो हमें मिलने चाहिए सीधे। और हमारा यहाँ पर ये ऐसे फिक्स बैठेगा, तो इसका मतलब हमारा ये यहाँ पर फिक्स है। हम इसको वापस इसमें रीइंस्टॉल कर देंगे और पेस्ट कर देंगे। हम यहाँ पर ये करके लगा देंगे। रुक जा।